रुको रुको रुको, ये वीडियो देखना मजा आएगा आपको। ये देखिए भाई, कुत्ता यहाँ से ये चिप्स का पैकेट उठा के ले जाता है। ये देखिए भाई, वो उसको मारने के लिए क्या करता है, उसने ये गुड्डा लिया, गुड्डे को मारने लगता है वो डंडे से। कुत्ता दूर से दिखता है, फिर थोड़ी देर बाद वो खड़ा होकर लातों से मारने लगता है उसको, और भाई उसके बाद ये निकालता है भाई, इससे मारने लगता है। इसके बाद कुत्ता डर जाता है, वापस चिप्स के पैकेट को रख देता है और जाने लगता है। थोड़ी देर में भाई ऊपर से ये डंडा गिरने लगता है उसके ऊपर, तो कुत्ता आके उसको बचा लेता है भाई। ये देखिए, उसने पकड़ लिया उसको, पता नहीं क्या गिरने वाला है, जैसे ही गिरने वाला तो वो बचा लेता है। तो वो कहता है भाई हम तो इसको मारने वाले थे, हम इसको खाना नहीं दे रहे थे, इसने हमारी जान बचाई। तो वो सारे चिप्स के पैकेट बुलाकर उसको दे देता है, उससे धन्यवाद बोलता है। भाई सभी कुत्ते एक जैसे नहीं होते, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।